कहाँ थैली? फेंको ना फिर के घुमा पन्नी फेंका। तो पन्नी है तो और अरे यार कैसे लेके जाबो मछली? तो झोलो में लेके जाओ। कटिया के मन लगी जा, झुलवा लेके जाबो तो बड़ी। चलो वहीं से पन्नी ले ले बना हाँ रास्ता रख लो। बढ़िया मछली है। अरे उंगली पकड़ लेगा चप्पल से, मजबूत होकर हाथ में पकड़ो टाइट लग रही हो, हाथों में पकड़ो टाइट लग रही है। रखो झोलो में मछली वाले। छरवच का बच्चा भैया, छरवच का बच्चा है। छरवच छरवच देखा था ना वो फूल बना गोल। अरे यार चप चप कर रही है वो। क्या बात है जावेद भाई, क्या शिकार करे तुमने? एक में तो